hit the subscribe button and click on the bell icon to stay updated with my channel. Guys, you won't believe kaun sa paradise mein aa chuka hu. Guys, this is Dubai Aquarium over here. So guys, hi, hello, namaskar, namaste, salam, walaikum, shashakal to everyone. Welcome to another episode of Rahul's Aquatic Vlogs. Guys, I hope you all are doing well. I'm in Dubai Mall and abhi Dubai Aquarium pe hai. And yahan se dheere dheere main upar ja raha hu. Aap jo views dekhe, that was the view of the front face of Dubai Aquarium. So I can see a grouper over here. पीछे आप ये जो देख रहे हैं, that's a grouper. And oh boy, oh boy, oh boy. Talking about my bumblebee grouper, that was so small. This is like massive big. So guys, अभी पता नहीं हमको ये लाइफ जैकेट पहना दिया, अभी नेक्स्ट प्लान क्या होगा, आई रियली डोंट नो. बट नीचे यहाँ पर नीचे आई कैन सी रेज, एंड अगर रेज में जाने को कूदने को बोला देन माशाल्लाह मज़ा आ जाएगा. Hi. Saw your seat in the middle. Okay, okay. Watch your steps. So, sit this side. तो गाइस अभी पीछे मतलब ये पूरा दुबई एक्वेरियम का टैंक है, एंड नीचे यहाँ पे रेज वगैरह है, लेपर्ड रेज आई कैन सी. Bottom, this aquarium has 11 meters, and the water we have here, we have 10 million liters of water. In terms of species, we have around 85 types of fish and approximately 33,000 fish. So, you can see, look at the zebra shark here. Here, zebra. Zebra shark. Now he looks like cheetah. But when they are still very young, they have black and white stripes, like zebra. If we want to feed our sharks, we go inside there, in the cage. Yeah. And then the sharks are swimming around the cage. So that cage goes down 5 meters, so the sharks know
when they see the cage is coming down, they know it's feeding time and they will always be around for the food. We give them fish like tuna, squids, milkfish, mackerel. We feed them once in a day. That is the angel bar fish. See that blue fish? The yellow bar angel fish. For the water itself, we have filtration. This is the water you see coming out from here. Yeah? That is from filtration. So every 85 minutes we have recycling. That's why the water is clean. We don't change the water. Same water we use all the time. The jackets here. Give me the jackets here. You will proceed to the zoo now. तो गाइस आप लोग देखे मतलब ये क्या था, लेट मी जस्ट शो यू एन अमेजिंग व्यू. सो दैट्स अ ट्रे ओवर देयर इफ यू कैन सी प्रॉपर्ली. एग्जिट ओके ओके थैंक यू. सो अभी ये था, माय गॉड व्हाट एन एक्सपीरियंस. मेरा तो दिमाग ही खराब हो गया है, बोले मुझे पता नहीं था इतना कुछ होगा यहाँ पे, बट है. फिर से अभी यहाँ पे टनल पे हम लोग एक आ चुके हैं. गाइस यू वोंट बिलीव कौन सा पैराडाइज में आ चुका हूँ. गाइस दिस इज दुबई एक्वेरियम ओवर हियर एंड पीछे मतलब एट लास्ट मतलब मेरा फ्रेश वाटर फिश देख रहा है एंड आई रियली फील ग्रेट. अभी मोस्ट प्रॉब्ली दीज आर यू नो लाइक द पिरानास बिकॉज दे डोंट लुक लाइक पाकूज ऑब्वियसली, जो हम लोग इंडिया में बहुत ज़्यादा मिलता है. देर आई कैन सी ऑटोज वगैरह पीछे है, वहाँ पे कूद रहा है. गॉड आई कैन हियर मकाउज एक्सेट्रा शाउटिंग, पता नहीं वही तो मैं बोलते ना बोलते. देखिए वहाँ पे मकाउ है, मकाउ बैठा हुआ है एंड ओह बॉय लेट मी जस्ट शो यू द एक्सपीरियंस वगैरह इन अ डिटेल्ड वीडियो. ये हम लोगों का अमेजोन का डिस्कस, ये है पाकू आई मीन व्हाट यू से पिराना. मोस्ट प्रॉब्ली दांत देख के तो ये पिराना ही लग रहा है, इतना चिल्ला रहा है वहाँ पे. इफ यू कैन सी इट प्रॉपरली सी द थिकनेस ऑफ द ग्लास, ये इतना इतना मोटा है. द ग्लास थिकनेस इज सो बिग. अभी यहाँ पे जो इजीली दिख रहा है दैट इज द टेट्रास रोबोट. सी द रेड डेविल और द मैमन वाला फिश जो दिख रहा है, जस्ट सी They've got the head. ऊपर में वहाँ पे मकाउ बैठा हुआ है, ब्लू गोल्ड मकाउ. एंड गाइस दैट्स द ऑटो ओवर हियर. से एक के बढ़कर एक फिश है यहाँ पे पंगासियस. ओ गॉड जस्ट सी द साइज, जस्ट साइज देखो इसका, दैट्स द मॉन्स्ट्रस साइज. अभी पता नहीं यहाँ पे इस साइड में क्या है, यहाँ पे फिलहाल तो कुछ दिख नहीं रहा है, बट आई डोंट नो यहाँ पे कौन सा क्या है. ओ स्पॉट द इगुआना. ओके सो वहाँ पे इगुआना है, यू कैन सी प्रॉपरली वहाँ पे एक ग्रीन इगुआना बैठा हुआ है. And see the size of this catfish. Rattle gourami वहाँ पे कूद रहा है. Rattle gourami वहाँ पे है. See the size of this paku. Just compare my hand. This is the size of the paku. What the size? That is the freshwater motoro. I think that's a motoro stingray over there. Motoro stingray. That's a black diamond stingray. Itna bada black diamond stingray. The first time I'm observing. Itna bada jo black diamond stingray hai. Okay. And
That's a ripsaw catfish. Believe me guys, itna bada ripsaw catfish. My god, by heaven's sake, I most probably have never seen. And that's a beautiful glass catfish. And yahan pe just see. Oh god, I can't miss this out. ये एक फीमेल मोटोरो स्टिंगरे है जो ग्लास के ऊपर से आ रहा है. आई एम जस्ट गिविंग यू अ टॉप व्यू. सी दैट्स अ मोटोरो स्टिंगरे. इतना सुंदर सा एक मोटोरो स्टिंगरे है. दोज आर स्टर्जन, फ्रेश वाटर स्टर्जन. याद है मतलब मेरा स्टोर पे मैं लाया था फ्रेश वाटर स्टर्जन गाइस. दिस आर द फ्रेश वाटर स्टर्जन. एंड गाइस यू कांट इवन इमेजिन लाइक इसका जो साइज़ है. माय गॉड, हम लोग तो इतना 7 इंच 8 इंच तक देखते हैं, बट दिस साइज इज़ लाइक ह्यूमंगस. जस्ट टॉप का जस्ट टॉप व्यू थोड़ा सा हल्के से दे रहे हैं. जस्ट वॉच द व्यू. वहाँ पे आच्चा फिश है. आच्चा फिश ऑलवेज मतलब गाइस मतलब एक एक जो साइज़ यहाँ पे जो दिख रहा है एंड दैट इज़ लाइक ह्यूज साइज. अभी इतना बड़ा आच्चा फिश लाइक इफ यू कंपेयर इट विद माय हैंड इट्स ऑलमोस्ट द साइज. सी द कंपैरिजन. इट्स ऑलमोस्ट लाइक यू नो 6-7 इंच का तो पक्का है. इतना बड़ा तो है. एंड वॉट अ मेंटेनेंस, वॉट अ मेंटेनेंस, वॉट अ मेंटेनेंस. मुझे तो यहाँ पे बहुत मस्त लगा ये स्टिंगरे को लेके. मेरा मोटोरो स्टिंगरे मतलब इफ़ यू जस्ट सी द साइज़ मतलब क्या बोले, थोड़ा सा ऊपर आएगा तो आपको मैं बता पाऊँगा. जस्ट इफ़ यू कंपेयर द साइज़ मेरा हाथ मतलब मेरा हाथ उसके आगे कितना छोटा है क्या बताए. ओके सो वहाँ पे डेलेजी, दैट्स द बाइशर एंड दैट्स द अफ्रीकन गोलायत फिश. आई मीन द अफ्रीकन गोलायत ये. एंड ये तो अपसाइड डाउन कैट है. मोस्ट ऑफ अपसाइड डाउन होके हो रहे हैं. एंड सी द साइज़ ऑफ द बाइशर. गाइस बाइशर्स मतलब मेरे घर पे मुझे लगता है कि मतलब ये एनलिचली बाइशर्स. माय गॉड, माय गॉड, माय गॉड. मतलब इतना बढ़िया लग रहा है. सी जस्ट सी द व्यू. दैट्स अ फ्रेश वाटर टर्टल विच आई लाइक यू नो वांट टू कीप बट अभी हो नहीं पाता है. Time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now, when that mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas but today. Snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. No, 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 no. अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉप पे हम लोग आए हैं. ओह गॉड, आई कैन सी दिस फिश. इट्स अ गोबी आई थिंक, सम काइंड ऑफ गोबी ओवर देयर. सॉल्ट वाटर फिश. बिलीव मी गाइस, इट टेक्स टाइम टू कंप्लीट ओवर हियर. And I think this is another type of goby which I can see. Oh god. And over here, okay, so that
that is over there. You can see like that's a saltwater stingray. Saltwater stingray hai wahan pe. I'm just putting it a bit close over there. Saltwater stingray hai. Abhi upar pe ja rahe hain yahan pe pata nahi kahan pe hum ja rahe hain. And oh god. ये तो कुछ कैफेटेरिया वगैरह लग रहा है. I don't know. पे जगह देख रहे हैं, मतलब इतना गजब जगह है, मतलब क्या बोले, एक से बढ़कर एक. आई हैव कम डाउन टू दिस प्लेस. मतलब यहाँ पे जो ऊपर से हम लोग क्रोकोडाइल देखे थे यहाँ पे ही था. एंड सी द साइज ऑफ द क्रोकोडाइल इफ यू कैन सी. ये लॉर्ड. सो दैट वाज इट. सो द साइज ऑफ द क्रोकोडाइल ओवर दैट. एंड सॉरी मैं ज़्यादा तेज बात नहीं कर रहा हूँ. एंड आई थिंक वी ऑलमोस्ट एट द एंड ऑफ द टूर. शायद सब कुछ ख़त्म हो गया. यस वी आर एंड ऑफ द टूर. एंड यहाँ पे सुविनियर वगैरह शॉप है. लेट मी शो यू लास्ट अमेजिंग थिंग. वहाँ पे आई कैन सी, यू नो दैट्स द लायन फिश ओवर दैट. एंड लायन फिश, माई गॉड, दैट्स द साइज. दैट्स एन अमेजिंग साइज ऑफ अ लायन फिश. I fall asleep, yeah. I need you with me by my side. It's all I know now. I need you with me by my side. So guys, that was the video for today. Hope you have enjoyed this episode. And guys, I think I may be the first Indian pet vlogger to cover such type of things. I don't know, maybe I am the first. But anyways,
आप लोगों को ये सब कंटेंट बहुत अच्छा लग रहा है, आई एम गेटिंग योर मैसेजेस, थैंक यू फॉर योर फीडबैक, बहुत अच्छा लगा है, समझ में आता है कि अच्छा लग रहा है कि नहीं. सो श्योरली ये वीडियो कैसे लगा लेट मी नो इन माई इंस्टाग्राम आईडी, इफ़ यू आर नॉट फॉलोइंग मी यू हैव द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स डाउन बिलो. ऑल्सो यू कैन कमेंट डाउन बिलो कि आप लोगों को ये वीडियो में कौन सा पार्ट सबसे बढ़िया लगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा पार्ट था, यू नो लाइक बहुत डाइवर्सिटी था यहाँ पे, बहुत सारा चीज़ें हम लोग देखे. कौन सा पार्ट बेस्ट लगा लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बॉक्स डाउन बिलो, मैं वेट करो उसके लिए. एंड गाइज अगर ये लगता है कि ये वाला ही एपिसोड में खत्म हो जा रहा है दुबई सीरीज, और रॉन्ग, अभी भी और भी एपिसोड्स बाकी है जो मतलब बहुत जल्दी आ रहे हैं, मतलब थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी बढ़ाने का कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा यू नो नेट इश्यूज वगैरह था जिस वजह से मतलब थोड़ा सा यहाँ पे डिले होता है मेरा अपलोड करने में, एक फाइल अपलोड करने में टेक्स लाइक यू नो बहुत बार फेल हो जाता है जिस वजह से लेट होता है, बट एनीवेज धीरे धीरे प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है, नथिंग टू वरी. एंड गाइज आप लोगों ने जो देखा लाइक वीडियो के एंड पे जो एक सुवीनियर वाला शॉप में हम लोग दुबई मॉल में गया था, सो आई गॉट समथिंग फॉर यू गाइज लाइक एज यू कैन सी इन द स्क्रीन ओवर हियर, ये वाला सुवीनियर, ये एक सॉफिश है, सॉफिश का एक सुवीनियर आई हैव फॉर वन ऑफ द लकी सब्सक्राइबर्स. सो वंस वी हिट 10K सब्सक्राइबर्स आई एम गोना बी गिविंग ऑफ दैट पर्टिकुलर सुवीनियर, लाइक सॉफिश का वो सुवीनियर एक पर्टिकुलर सब्सक्राइबर के पास जाएगा. अभी जब 10K होगा तब वो यू नो कंपटीशन हम कुछ अरेंज करेंगे, गिव अवे अरेंज करेंगे. सो फॉर दैट लाइक देखते कैसे क्या किया जा सकता है. इफ़ यू हैव एनी सजेशंस राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन डाउन बिलो. सो गाइज आज के लिए इतना ही है, होप यू हैव एंजॉयड दिस एपिसोड, एंड इफ यू एंजॉयड दिस एपिसोड समहाउ देन श्योरली गाइज स्मैश द लाइक बटन ओवर देयर. इफ यू गाइज हिट द लाइक बटन तब क्या होता है कि मेरा ये कंटेंट पुश हो जाता है एंड और भी लोगों के पास ये कंटेंट पहुंच जाता है. गाइज share this video with your friends and family. Guys, take care. Bye-bye. See you. Meet you in my next episode. Bye-bye.